अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आरिफ चौधरी है। मैं फार्मा सप्लाई कॉरपोरेशन फार्मानेट डिस्ट्रीब्यूटर के हवाले से और नेचर्स बाउंटी में एमडी के हवाले से मैं बात करना चाह रहा हूँ। जो ये प्रोग्राम किया हुआ है इन्होंने एक्सपो सेंटर में, बहुत काबिल कदर है और इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए और लोगों को अवेयरनेस भी आनी चाहिए। और हमें है ना बहुत सख्त ज़रूरत है ऐसे का वो प्रोग्रामों की। तो मेरा तो ख्याल है ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है और इसको होना चाहिए था। थैंक यू। सलाम वालेकुम।